নমস্কার দর্শক বৃন্দ, আমি কৃষ্ণকান্ত সিনহা আপনাদের সবাইকে স্বাগত জানাই শিলচর নিউজে। ভোকাল ফর লোকালের আরেকটা এপিসোড নিয়ে আসলাম আমি আপনাদের সবার জন্য। আজকে আমি শিলচরে পঞ্চায়েত রোডে এসেছি, এখানে একটা শোরুম দেখার জন্য এবং আপনাদের সবাইকে সেই শোরুমটা দেখানোর জন্য। খুবই সুন্দর একটা শোরুম এবং এই শোরুমে এক বছর আগে আমি এসেছিলাম এবং এখানে যে দরজা জানালা এগুলো আমি দেখেছিলাম, খুবই সুন্দর ডিজাইনের কিছু দরজা জানালা এখানে পাওয়া যায়। এবং আমি এই শোরুমের অ্যাড্রেসটাও আমি আপনাদেরকে দিয়ে দেবো। আমি আসছি এখন ফেনেস্তাতে। ফেনেস্তা হচ্ছে ইউপিবিসি ডোরস অ্যান্ড উইন্ডোজের একটা ব্র্যান্ড আর কি, খুবই সুন্দর একদম বিরাট বড় একটা ব্র্যান্ড। ভারতবর্ষের অনেকগুলা হোটেল, অনেকগুলা হসপিটাল, বড় বড় হসপিটাল, বড় বড় হোটেলে এই ফেনেস্তার ইউপিবিসি ডোরস অ্যান্ড উইন্ডোজগুলো লাগানো হয়, মানে দরজা এবং জানালাগুলো আর কি। এবং অনেকগুলা ইয়েতেও আমরা ফ্ল্যাটেও দেখি আর কি, আমরা এই ফেনেস্তার ইয়েগুলো আর কি, দরজা এবং জানালাগুলো আমরা অনেক সময় আমি দেখে থাকি। এবং ওনাদের ডিজাইনটা হচ্ছে সব থেকে মেন, কোয়ালিটিটা তো আর বলে লাভ নেই, খুবই ভালো একটা ব্র্যান্ড। এবং ওনাদের ডিজাইনটাও খুব সুন্দর, খুবই ভালোই ভালো ডিজাইনের পাওয়া যায়। আমিও চিন্তা করেছি আর কি একটা এখান থেকে নিয়ে যাবো। এখন আমি আপনাদেরকে এই ফেনেস্তার যে শোরুমটা একবার দেখাচ্ছি, আপনারা দেখে নিন। কেউ নেই এখানে, শুধু ওনাদের অফিস স্টাফ দুজনই আছেন। এবং আমি এখন ওনাদের সেই টোটাল শোরুমটা আমি আপনাদেরকে দেখাবো, ওনাদের ডিজাইনগুলো আপনাদেরকে দেখাবো, চলুন দেখে নিই। এই হচ্ছে ওনাদের শোরুম, এখানে সব কিছু লাগানো আর কি, দরজা জানালা সব কিছু ডিজাইন সব কিছু লাগানো, সুন্দরভাবে ওনারা রেখেছেন ডিজাইন করে। এবং আপনারাও দেখবেন আর কি, খুব সুন্দর দেখুন। তো ওনাদের কাছ থেকে এখন আমরা জানবো কি কি এখানে স্পেসিফিকেশনগুলো কি কি। বেসিক্যালি আমরা ইউপিভিসি উইন্ডোজ অ্যান্ড ডোর যো ভি হো তিন প্যারামিটার্স পে মেইনলি কাম করতে হয়, নয়েজ, ডাস্ট অ্যান্ড রেন ওয়াটার পলিউশন। ওকে, ইস চিজ কো হাম হামারা কুছ 11 পয়েন্টস অফ ইনসুলেশন পে জিস ওয়াজ সে ইয়ে তিনো প্যারামিটার্স কো হাম রিডিউস করতে হ্যায়, উসকো কাস্টমারস কো হাম হোনে নাহি দেতে হ্যায়। সবসে পহলা খিড়কি কো সবসে বড়া পোর্শন আপকো ইয়াহা পে সকতা দিখ রাহা হ্যায়। হুম হুম, ইয়ে খিড়কি তো কুছ ভি হ্যায়, বড়া পোর্শন হ্যায়, গ্লাস হ্যায়। হ্যাঁ, हमारा 11 पॉइंट्स में से 5 पॉइंट्स ऑफ इंसुलेशन ग्लास में होता है। ग्लास में आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा टीपीई गैस्केट लगा हुआ है। ये टीपीई गैस्केट आपका यहाँ से देखिए 3 पॉइंट पे कनेक्टेड है, यहाँ पे 2 पॉइंट पे कनेक्टेड है, तो जिस वजह से ये 5 पॉइंट्स ऑफ इंसुलेशन इस ग्लास में ही रहता है। क्योंकि आपका ग्लास जो सबसे बड़ा सर्फेस होता है तो उसमें गैप्स ज़्यादा आएगा, तो गैप्स नहीं होने के लिए हम यहाँ पर आपका टीपीई गैस्केट यूज़ करते हैं। वो गैस्केट से क्या होता है, डस्ट हो गया, रेन वाटर हो गया या कुछ आपका धूल होगा, कुछ भी अंदर नहीं आएगा आपका। तो 5 पॉइंट्स ऑफ इंसुलेशन आपका ग्लास में हो गया। ধুলাবালি ঢুকবে না আর কি, কোনো ধরনের বাতাস ধুলাবালি ঢুকবে না আর কি, এরকম ওনারা সিস্টেম করেছেন এটাই। আর কি আছে আপনি বলেন। ফির আমরা এই উইন্ডোজ দেখ सकते हैं, हमारा सारा विंडोज में आपका ये फ्यूजन वेल्डेड कॉर्नर्स आप देख सकते हैं। अच्छा, ये हमारा 6 पॉइंट ऑफ इंसुलेशन हो जाता है। नॉर्मली क्या होता है, कहीं पे भी गैप होगा, धूल, कीड़ा मकोड़ा, पानी आने का डर होता है, जिस वजह से हम यहाँ पे कोई भी गैप मेंटेन नहीं करते हैं, क्योंकि जो कि ये फ्यूजन वेल्डेड कॉर्नर्स है। इसके बाद हमारे जो पॉइंट्स ऑफ इंसुलेशन, ये हम मल्टीपल पॉइंट लॉकिंग सिस्टम देते हैं। मल्टीपल पॉइंट लॉकिंग सिस्टम ऑपरेटिंग फॉर सिंगल पॉइंट। इससे क्या होता है, अगर किसी को बाहर से इसको खोलना है तो वो सिर्फ एक लॉक तोड़ के अंदर नहीं आ पाएगा, तो उसको ये तीनों लॉक ही तोड़ना पड़ेगा। तो एज पार्ट ऑफ द सिक्योरिटी पर्पज भी ये सेफ है। उसके बाद सर हमारा कोई भी ट्रैक में ये 5 डिग्री का स्लोप होता है। अगर ये स्लोप सीधा हो, बारिश का पानी आया, यहाँ पानी रह जाएगा। ये स्लोप इसीलिए देते हैं कि ये ड्रेनेज होल के थ्रू ये पानी बाहर निकलता है स्लोप के थ्रू, और यहाँ पे हमारा ड्रेनेज कैप दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ड्रेनेज कैप होगा। ओके, हाँ हाँ हाँ, ये ड्रेनेज कैप हम दिए हैं ऐसे करके, और इसका जो होल है नीचे की तरफ हो जाता है, तो कोई कीड़ा मकोड़ा भी नीचे से अंदर की तरफ ना आ पाए। क्योंकि अगर कोई सरफेस अगर भीग जाता है तो आपका कुछ कीड़ा मकोड़ा अंदर आ सकता है, तो जिस वजह से ड्रेनेज कैप उससे प्रोटेक्ट करता है हमें। दो पल्ला एक दूसरे को अगर ओवरलैप कर रहा है तो बीच में एक मिनिमम गैप रहता है, वो गैप को हम लोग मेंटेन करने के लिए हम यहाँ पे ये उलपाइल का इस्तेमाल करते हैं। ये दोनों फ्रेम में आपका उलपाइल होता है, इस फ्रेम में भी होगा और इस फ्रेम में भी होगा। ये दोनों उलपाइल एक दूसरे पे जाकर इंटरलॉक कर देता है। इंटरलॉक, ये इंटरलॉक मैकेनिज्म से क्या होगा, फिर आपका धूल, बालू, पानी अंदर की तरफ नहीं आएगा। ये जो है हमारा सिलिकॉन लगा हुआ है, हम कोई भी फ्रेम को वॉल के साथ पूरा अटैच नहीं करते हैं। वॉल के साथ अटैच करने से क्या होता है, कोई भी वॉल सरफेस, सिविल सरफेस 00 लेवल पे, वाटर लेवल पे नहीं बनाते हैं, जिस वजह से एक मिनिमम गैप हमेशा दिखेगा ही दिखेगा। तो उसको हम प्रिवेंट करने के लिए, उससे बचने के लिए, हम पहले से 5 से 6 mm का गैप चारों साइड से मेंटेन करते हैं।
वो मेंटेन करने के लिए हम क्या करते हैं, इसके अंदर पैकेट डालते हैं। पैकेट डालने के बाद चारों साइड से हम 5-6 mm का गैप मेंटेन करते हैं। उसके बाद अंदर के तरफ एक्रिलिक सिलिकॉन देते हैं जो कि आपका इजीली पेंटेबल है, और बाहर से यूवी प्रोटेक्टेड सिलिकॉन देते हैं जो आपका कलर फेड नहीं होगा। तो ये हमारा बेसिक 11 पॉइंट्स ऑफ इंसुलेशन हर विंडोज एंड डोर्स में आपको मिलेगा। अब आते हैं कस्टमाइजेशन के हिसाब से। अब हर कस्टमर के घर पे खिड़की का साइज सेम नहीं होगा, वो हमेशा घर टू घर वेरी करेगा। किसी को 5 फीट का चाहिए, किसी को 6 फीट का चाहिए, हाइट भी वेरी करेगा। उसी वजह से किसी का डिजाइन भी होता है। किसी को अगर पकड़ लीजिए नॉर्मल स्लाइडर में अगर विंटेज लुक चाहिए तो मैं दे सकता हूँ। सपोज ये व्हाइट कलर में है, यहाँ पे आप ये दे सकते हो वुडन फिनिश में, ये हमारा वुडन फिनिश हो गया, ये हमारा विंटेज लुक हो गया। तो अगर कस्टमर बोल देगा मुझे व्हाइट प्रोफाइल में मुझे ये वाला विंटेज फिनिश चाहिए, मैं दे सकता हूँ। पॉसिबल, कस्टमाइज कर सकते हैं बेसिकली, कस्टमर खुद का डिजाइन चॉइस कर सकते हैं। बिल्कुल। अब जैसे वहाँ पे 6 mm का ग्लास मैंने लगाया हुआ है, कस्टमर अगर रोड साइड उनका घर है तो हम क्या करते हैं, कस्टमर को सजेशन देते हैं कि सर जो कि आपका नॉइस पोल्यूशन यहाँ पे ज़्यादा होगा, गाड़ी वाड़ी आएगा आवाज़ ज़्यादा, तो हम क्या करेंगे उनको डीजी ग्लास में पिच करते हैं। आप देख सकते हैं ये डीजी ग्लास में डबल ग्लास। जी बिल्कुल, डबल ग्लास है, डबल ग्लास, डबल ग्लास है। अच्छा, ये डबल ग्लास क्या करेगा, आपका नॉइज इंसुलेशन कम आएगा। जैसे कस्टमर का नॉइज इंसुलेशन का प्रॉब्लम, तो हम उस केस में डीजी पिच करते हैं कस्टमर्स को। डबल ग्लास है दवाई। अच्छा, यहां ओके, ग्लास लगा है, ये 6 mm ग्लास, 15 mm का स्पेसर, देन 6 mm का ग्लास है। इसको आप 6-12-6 में भी ले सकते हैं जैसे कस्टमर का रिक्वायरमेंट है। अभी दूसरा कुछ दिखाइए। मैं आपको डोर दिखा देता हूँ। ये हमारा बेसिकली स्लाइडिंग डोर हो गया, स्लाइडिंग डोर जो कि नॉर्मली बेल्कोनीज में यूज होता है या घर का कोई पार्टीशन में कोई डोर्स यूज करते हैं आने जाने के लिए। तो ये डोर का कस्टमर्स बोल रहे थे हमें बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट ये होता है कि ये जो हमारा ऊपर का थ्रेशोल्ड देख रहे हैं ये नीचे भी 58 mm का पहले थ्रेशोल्ड आता था नीचे। तो कस्टमर्स बोलते थे कि मुझे घर पे बुजुर्ग है, बच्चे के पैर में ठोकर लगता है, तो हमने उसको और कस्टमाइज करके इसका ये लो थ्रेशोल्ड हमने बनाया, क्योंकि अल्टीमेटली रोलर तो चलना है, तो मैंने ये लो थ्रेशोल्ड का बनाया ताकि कस्टमर के जो इवन वो अगर टाइल्स का काम करे तो इसको हम टाइल्स में फ्लश कर सकते हैं ताकि किसका पैर में ठोकर ना लगे। और सेम मैकेनिज्म है, 5 डिग्री का स्लोप है, ड्रेनेज होल आप देख रहे हैं, और यहाँ पे आपका ड्रेनेज कैप भी लगा हुआ है। ड्रेनेज बिल्कुल। और जैसे वहाँ पे हाइट आपका 4 फीट का हाइट था तो उसमें 3 mechanism था लॉकिंग पॉइंट। यहाँ देखिए जैसे हाइट बढ़ गया आपका, यहाँ नंबर ऑफ लॉक्स आपका बढ़ गया, 4 लॉक हो गया। बिल्कुल, जैसे हाइट बढ़ेगा वैसे हमारा नंबर ऑफ लॉकिंग सिस्टम भी बढ़ेगा जो कि सिंगल पॉइंट से मैकेनाइज करेगा। वो हमारा स्पाइक हैंडल था, ये हमारा डी हैंडल, इसीलिए ताकि ये जब बड़ा हो जाता है सैश तो ये थोड़ा हैवी हो जाता है ग्लास की वजह से, जिस वजह से हमें इसे मूव करने के लिए आसानी होता है, इसलिए हम इसको डी हैंडल देते हैं। ये डी हैंडल विदाउट लॉकिंग भी कस्टमर से ले सकते हैं, विथ लॉकिंग भी ले सकते हैं, ये लीवर विदाउट लीवर भी ले सकते हैं, विथ लीवर भी ले सकते हैं, एज पर कस्टमर कन्वीनियंट। ये सर हमारा केसमेंट विंडो हो गया। अच्छा, हमारे इंसुलेशन पॉइंट्स हर विंडोज में सेम ही है, 11 पॉइंट्स ऑफ इंसुलेशन, 5 पॉइंट्स ऑफ इंसुलेशन इन ग्लास, फिर आपका फ्यूजन वेल्डेड कॉर्नर्स, मल्टीपल पॉइंट लॉकिंग सिस्टम आप देख सकते हैं, गैस्केट टू गैस्केट जॉइंट है ताकि नॉइस इंसुलेशन काफ़ी बेहतर हो। अब जैसे मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, वॉल्यूम सुनिए, पूरा नॉइज रिड्यूस हो गया है। तो इस वजह से अगर कोई कस्टमर बोलते हैं मुझे नॉइज इंसुलेशन का प्रॉब्लम है तो हम उस केस में स्लाइडर से ज़्यादा अच्छा केसमेंट को पिच करते हैं, क्योंकि इसमें गैस्केट टू गैस्केट जॉइंट है तो ये नॉइज इंसुलेशन काफ़ी अच्छा करती है। हार्डवेयर ये हमारा है, जो भी हम यूज़ करते हैं वो पूरा ट्रांसपेरेंट वे से हमने यहाँ डिस्प्ले करके रखा है। मैंने जो आपने कहा कि हम पैकर यूज़ करते हैं 5-6 mm गैप मेंटेन करने के लिए, तो वो यहाँ पे ये पैकर यूज़ होता है। अब ग्लास भी तो सर, ग्लास तो हिलेगा, ग्लास में पैकर चाहिए होता तो ये ग्लास का पैकर हो गया। अब हमारा कोई अगर दो ट्रैक एक दूसरे पल्ला चल रहा है अगर, तो सर उसमें ये हम यूज़ करते हैं ताकि वो एक लेवल पर है, कभी आके डिसलोकेट ना हो। ये आपका स्पाइक हैंडल हो गया, इसको आप देख सकते हैं, ये हम बेसिकली स्लाइडिंग विंडोज में रहते हैं, ये अभी घूमेगा नहीं क्योंकि यहाँ पे लॉकिंग सिस्टम नहीं है। ये आपका कॉक्सपर हैंडल हो गया, ये भी एस्पेक हैंडल बोल सकते हैं, ये डी हैंडल हो गया सर आपका, ये देख सकते हैं डी हैंडल, ये विदाउट लॉकिंग सिस्टम है जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये विथ लॉकिंग सिस्टम है। ये हमारा 3D हिंज है जो हम केसमेंट डोर में देते हैं,
केसमेंट डोर हमारा जैसे स्लाइडिंग विंडो होता है, लोग बोलते हैं केसमेंट डोर भी चाहिए। केसमेंट डोर विथ थ्रेशोल्ड, विदाउट थ्रेशोल्ड एंड विथ लो थ्रेशोल्ड, ये तीनों ही हम ऑफर कर सकते हैं कस्टमर्स को। अब कस्टमर को क्या चाहिए वो कस्टमर अपने हिसाब से हमें बताएंगे। नॉर्मली ये हिंजेस है, हमारा हिंज दो तरीके का हिंज होता है, एक एंड ओपनिंग हिंज होता है जो कि एंड से खुलता है। अब कोई कस्टमर फोर्थ या फिफ्थ फ्लोर पे है, उनको प्रॉब्लम अगर ये अगर पल्ला बाहर की तरफ खुलेगा तो उनको ग्लास या विंडो साफ करने के लिए बॉडी को बाहर लीन करना पड़ेगा, जिस वजह से एक गिरने का डर रहता है। तो उस केस में हम इजी क्लीन हिंज देते हैं। हाँ जी, इजी क्लीन हिंज आपको क्या करेगा, आराम से कोई भी क्लीन कर सकते हैं। तो जिस वजह से कोई भी रिस्क नहीं रहता है। कोई कस्टमर बोलते हैं मुझे ऊपर फिक्स चाहिए, नीचे स्लाइडिंग चाहिए, या नीचे फिक्स चाहिए ऊपर स्लाइडिंग चाहिए। अब किसी का घर पर पकड़ लीजिए विंडो का प्रोविजन है, अगर वो बोलते हैं मुझे पूरा ही स्लाइडिंग दो, तो हम उनको बताते हैं कि सर पूरा स्लाइडिंग मत दीजिए, जो कि एक खिड़की है घर पर बच्चा ही गिरने का डर रहता है, बेटर आप नीचे फिक्स कर दीजिए। तो वो हम कस्टमर को सजेशन भी देते हैं, ये उनका कन्वीनियंट के हिसाब से क्या उनके लिए अच्छा रहेगा। ऊपर भी फिक्स्ड नहीं? हाँ ऊपर भी फिक्स्ड। हाँ ऊपर फिक्स्ड, मध्य अपना जानला, नीचे वो फिक्स सर की तो कांच दिए जानला बनाना है। अब वुडन फिनिश ना, इस इन महागनी कलर, वुडन फिनिश में महागनी कलर है। फिर आपका यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा हमारा एक 13x9 विंडोज है, जो कि ये हमेशा इनसाइड ओपनिंग ही होगा, ये हमेशा अंदर की तरफ ही खुलेगा। अच्छा, सपोज बाहर बारिश हो रहा है लेकिन लोगों को वेंटिलेशन चाहिए, तो उस केस में वो इनको बंद करके ऊपर से टिल्ट कर सकते हैं। ओके, वेंटिलेटर का वेंटिलेशन के हिसाब से बढ़िया रहेगा। ओके ग्रेट, अब दोबारा लगा दीजिए इसको। एक तो लगेगा। हाँ दर्जाओ है और वेंटिलेटर है। थैंक यू। आप ये वाला आप दिखाइए। ओके, हम बेसिकली आपका बाथरूम विंडोज और वेंटिलेशन में देते हैं। अगर कोई वेंटिलेशन घर का वेंटिलेशन यूज़ करता है, ये फ्रॉस्टेड ग्लास नहीं बोलेंगे हम, बोलेंगे इनको क्लियर ग्लास दे देंगे। और बाथरूम के लिए ये 45 डिग्री के बाहर की तरफ खुलता है, अगर बाहर ग्रिल है तो 45 डिग्री अंदर की तरफ खुलेगा, वो भी प्रोविजन है। लेकिन अगर अंदर की तरफ खुलेगा तब मैं ये मैश को उनको प्रोविजन कस्टमर्स को नहीं दे पाऊंगा, ये हम इसको प्रीटेड मैश बोलते हैं। ये सिर्फ आउटसाइड ओपनिंग में ही मैं आपको दे पाऊंगा, क्योंकि अगर अंदर की तरफ अगर पल्ला खुलेगा तो मुझे ये लगाने का जगह नहीं मिलेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है ये बाथरूम के लिए। बिल्कुल सुंदर। कस्टमर्स बोलते हैं कि मुझे एग्जॉस्ट का भी प्रोविजन चाहिए, तो हम ये एग्जॉस्ट हॉल देते हैं। अच्छा, ये एग्जॉस्ट हॉल में वो एग्जॉस्ट फैन लगा सकते हैं, जो कि बाथरूम में काफी ज्यादा रिक्वायर्ड रहती है। ये हमारा कॉर्नर ग्लास टू ग्लास जॉइंट है। बहुत सारे कस्टमर्स का रिक्वायरमेंट होता है कि हम कॉर्नर व्यू के चाहिए हमें, तो उस केस में हम कस्टमर्स को ये पिच करते हैं। ये बेसिकली आपका ग्लास थिकनेस अगर आपको बढ़ाना है बढ़ा सकते हैं, ये प्रॉपर पूरा फिक्स ग्लास है। अच्छा, फिक्स ग्लास है। इधर अच्छा अपने कॉर्नर है, ये तो आपका बेलकोनी साइड में आपका जाए। আচ্ছা, ঘরের কোনা বা ব্যালকনিতে এইগুলা লাগালে মানে ভিউটা, বাইরের ভিউটা আপনারা দেখতে পারবেন। আর হেভি গ্লাস দেওয়া হয় আপনাদের রিকোয়ারমেন্ট অনুযায়ী, হেভি গ্লাস না? ওকে, থ্যাংক ইউ। নরমালি আমাদের যে স্লাইড এন্ড ফোল্ড ডোর হ্যায়, স্লাইড এন্ড ফোল্ড ডোর, স্লাইড এন্ড ফোল্ড, ये बेसिकली लोग ব্যালকনিজ में यूज करते हैं और रूम का पार्टीशन में यूज करते हैं। अब किसी का घर पर पकड़ के ड्राइंग एंड किचन सेम रूम में है, अगर वो रूम टू रूम सेपरेट करना चाह रहा है तो वो स्लाइडिंग फोल्ड डोर ले सकते हैं। ओके, जब ये बंद रहेगा रूम सेपरेशन रहेगा, एक पल्ला खोल के आना जाना का रहेगा, और बाय चांस घर पे कुछ पार्टी हो रहा है या कुछ फंक्शन है, कुछ पूजा है, उनको पूरा ओपन स्पेस चाहिए, तो उस केस में ये स्लाइड करके पूरा फोल्ड करके फोल्ड कर सकते हैं। हाफ फोल्ड करते पारें, फुल फोल्ड करते पारें, ना कि फोल्ड होने के बाद ये पूरा आने जाने का रास्ता क्लियर हो जाएगा। तो वो रूम का जो খুব সুন্দর একটা দরজা, ফোল্ডিং দরজা যেটাকে বলা হয়, আর এগুলা হেভি গ্লাস দেওয়া হয়, গ্লাসেরও চিন্তা নেই। দুই পার্টে খুলতে হলে আপনারা পারবেন, আপনারা চার পার্টে খুলতে হলে আপনারা পারবেন আর কি। খুব সুন্দর সুন্দর। ওকে থ্যাংক ইউ। আপ ইয়ে ওয়ালা বাতাইয়ে আপ। ये हमारा सर विला विंडो है, विला विंडो। ये हमारा सुपर लग्जरी प्रोडक्ट है। बहुत सारे खिड़की में कस्टमर बोलते हैं मुझे खिड़की के अंदर ग्रिल का प्रोविजन चाहिए, तो उस केस में हम ये कस्टमर को सजेस्ट कर सकते हैं, जो कि ये अंदर में उनको मैश का प्रोविजन भी मिल जाएगा,
बाहर के तरफ ग्लास का प्रोविजन है और वो बीच में ग्रिल लगा सकता है। ग्रिल ब्लॉक्स हम प्रोवाइड कर देते हैं, ग्रिल कस्टमर अपने डिजाइन के हिसाब से उसको लगा सकते हैं। ये जस्ट एक डिजाइन बना हुआ है, ये जरूरी नहीं कि ये ऐसा डिजाइन है, कस्टमर अपने हिसाब से भी डिजाइन उसका डिजाइन दे, उनको यहाँ पे चार पल्ला चाहिए, तीन पल्ला चाहिए, साइज के हिसाब से दे सकते हैं। ओके দেখুন খুব সুন্দর একটা দরজা, দু সাইডে আপনাদের গ্রিল লাগানো, অল আর সাউন্ড প্রুফ, বিলকুল যে নয়েজ প্রুফ হ্যাঁ, তো নয় বাহার কা নয়েজ প্রুফ এন্ড ডাস্ট প্রুফ, ডাস্ট প্রুফ হ্যাঁ, আর আপনার যে ভি ইসকা গ্যাসকেটস वगैरह গ্যাসকেট টু গ্যাসকেট জয়েন্ট আপনি यहां देख सकते हैं, ये पूरा प्रॉपर सील कर देता है जिस वजह से धूल बाहर का नॉइस वगैरह नहीं आता है। अब मैश में भी बहुत सारा प्रोविजन था, अब कस्टमर बोलते मेरे घर पे पैट है डॉग, तो उसका वजह से उनको पैट मैश चाहिए, पैट रेजिस्टेंस मैश चाहिए जो कि पॉसिबल है, वो पैट रेजिस्टेंस मैश मेरा सैंपल यहां पर आप देख सकते हैं, ये मेरा पैट रेजिस्टेंस मैश। ओके ओके, कोई बोलते हैं मुझे एसएस मैश चाहिए, एसएस मैश भी पॉसिबल है। यहां पे जो मैंने आपको मैश दिखाया था ये फाइबर मैश है, फाइबर मैश, ये फाइबर मैश है। अब मैश के सेगमेंट में कस्टमर का एक और रिक्वायरमेंट आता है कि उनको मैश चाहिए लेकिन वो शटर सिस्टम में चाहिए जो किसी को दिखे ना लेकिन जब मुझे जरूरत हो मैं यूज कर सकूं, तो उस केस में हम कस्टमर्स को डुप्लीकेट मैश देते हैं शटर सिस्टम में। एग्जैक्टली, ये आपको पता नहीं चलेगा कि मैश लगा हुआ है, ये आराम से कोलैप्स करके एक जगह बंद हो जाता है, पता भी नहीं चलेगा कि यहां पे मैश है। ग्रेट, ग्रेट, ये बेसिकली हम केसमेंट विंडोज में देते हैं, केसमेंट विंडोज में मैश का प्रोविजन हम प्लीटेड मैश या पुल डाउन मैश देते हैं। थैंक यू। अब ये दरवाजा दिखाएंगे जी, ये हमारा बेसिकली इंटरनल डोर हो जाता है, ये डोर बेसिकली हम घर का इंटरनल पर्पस या बाथरूम का यूज के अंदर, घर के अंदर इंटरनल पर्पस, नॉट मेन डोर ना बेलकनी डोर। ओके, तो इस केस में ये इंटरनल पर्पस के लिए यूज होता है, इसका आप देख सकते ये भी इनसाइड सीलिंग प्रॉपर किया हुआ है जिस वजह से नॉइज इंसुलेशन अच्छा होगा, आप इसको लगाने के बाद देख सकते हैं पूरा प्रॉपर सील हो जाता है, लुक्स वाइज काफी बेटर है। दो डिजाइन में हम देते हैं इनको, ये आपका ग्रुप का डिजाइन में है और एक आपका प्लेन डिजाइन में, चार कलर अवेलेबल, चार कलर अवेलेबल है। ओके ओके, टोटल ओके, थैंक यू। और कुछ है आप लोग का बाकी? जी जी, ফেনেস্তাতে যেগুলা ডোরস অ্যান্ড উইন্ডোজ আপনাদেরকে দেখালাম, ওনাদের ইঞ্জিনিয়ার দেখালেন এবং খুবই সুন্দর এখানের ডিজাইন, আমার পিছনে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এখানে আপনাদের কাস্টমাইজ ডিজাইন পাওয়া যায়, মানে আপনারা যেভাবে ডিজাইন দেবেন সেই সব ডিজাইন পাবেন আর কি, এবং একটা লাকজারিয়াস ইয়ে আর কি, ডোরস অ্যান্ড উইন্ডোজ, দরজা জানালা এগুলো লাগালে মানে একটা কি বলে ভ্যালু একটা বাড়ে আর কি, দেখতেই সুন্দর লাগে, মানুষ আসলেই আপনাদেরকে বলবে আর কি যে জানালা, কি যে দরজা, কোথা থেকে নিয়ে আসে। আপনারা সবাই কিন্তু একবার এই ফেনেস্তাতে আপনারা ভিজিট করবেন, এটা হচ্ছে আপনাদের পঞ্চায়েত রুট এনআরসি বিল্ডিংয়ের পাশেই, পঞ্চায়েত রুট কলেজ রুট হয়ে পঞ্চায়েত রুটে আসবেন, এনআরসি অফিসের সরি এনআরসি বিল্ডিংয়ের পাশেই এই ফেনেস্তার শোরুমটা, খুবই সুন্দর এখানে ডিজাইন পাওয়া যায়, আপনারা আপনাদের ঘরের জন্য, ব্যালকনির জন্য, আপনারা আপনাদের সেই যদি কোনো ফ্ল্যাট থাকে আপনারা এই ডিজাইনগুলো আপনারা লাগাতে পারবেন, খুব সুন্দর সুন্দর এখানে দরজা জানালা পাওয়া যায়। ভিডিওটা ভালো লাগলে সবাইকে শেয়ার করবেন, আমাদের শিলচর নিউজের ইউটিউব চ্যানেলে নতুন হলে আপনারা সাবস্ক্রাইব করবেন, আমাদের শিলচর নিউজের ফেসবুক পেজে নতুন হলে আপনারা ফেসবুক পেজটি নিশ্চয়ই ফলো করে নেবেন। আমি কৃষ্ণকান্ত সিনহা, নতুন আরেকটি ফ্রেশ আপডেট নিয়ে আবার আপনাদের সবার সামনে ফিরে আসবো, ততক্ষণ আপনারা সুস্থ থাকবেন, সেফ থাকবেন, নমস্কার।